अस्सलाम वालेकुम, मैं मंसूर ऑटो से। ये है जी होंडा सिविक 2010। इसकी इंजन चेक लाइट आ रही है, चेक करते हैं क्यों आ रही है। इस वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें। कोड आ रहा है जी P0351 वन सिलेंडर इग्निशन कोयल सर्किट माल फंक्शन। इसकी इग्निशन कोयल का मसला है, तो चेक करते हैं इसकी इग्निशन कोयल। 4 नंबर की कोयल है ना, ये सही नहीं है इग्निशन कोयल। इग्निशन कोयल चलो चेंज कर दी हैं, गाड़ी माशाल्लाह स्मूथ हो गई है। माशाल्लाह कोई एरर नहीं आ रहा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, नमाज़ 5 टाइम पढ़ें। अल्लाह हाफ़िज़।